दोस्तों, अक्सर जब भी छींक आती है तो कुछ लोग जोर से छींकते हैं, लेकिन कुछ लोग थोड़ा एम्बेरस फील करते हैं और छींक को रोकने या कम आवाज़ में छींकने की कोशिश करते हैं, खास तौर से जब वे पब्लिक प्लेस में होते हैं। लेकिन आपको बता दें कि छींक को ज़बरदस्ती रोकने से आप अपनी आवाज़ को खो सकते हो और तो आपकी मौत तक हो सकती है। कैसे? वही आज हम आपको बताने वाले हैं। दरअसल जब हम छींकते हैं तो हवा 80 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से शरीर से बाहर निकलती है। लेकिन अगर आप हवा के इस प्रेशर को रोकने की कोशिश करते हो तो वो हवा शरीर में ही फंसी रहती है और गले को सुझा सकती है, फ्रिक्शन पैदा कर सकती है, जिससे आवाज़ जाने तक का खतरा बन सकता है। इसके अलावा छींक में हवा के साथ साथ पानी के कुछ कण और बुलबुले भी बाहर निकलते हैं, और जब छींक को रोका जाता है तो वे बुलबुले छाती में ही कहीं फंस जाते हैं। ऐसे में उन बुलबुलों में मौजूद बैक्टीरिया वहाँ इन्फेक्शन पैदा कर देते हैं, जिससे आपके हॉस्पिटल में भर्ती होने तक की संभावनाएं बन सकती हैं। अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर का कहना है कि एक छींक रोकना इतना घातक हो सकता है जितना कि गर्दन में गोली लगने से जख्म का होना। सुनने में ये भले ही विचित्र लगे, लेकिन ये सत्य है। उन्होंने आगे कहा कि छींक को जबरदस्ती रोकना फेफड़ों को पूरी तरह ध्वस्त कर सकता है। असल में छींक आने का मतलब यही होता है कि शरीर हार्मफुल बैक्टीरियाज और वायरस को बाहर निकालना चाहता है। ऐसे में अगर आप उन्हें बाहर निकालने से रोकते हो तो सीधी सी बात है कि वो शरीर को नुकसान पहुंचाएंगे ही। इसलिए इन प्रॉब्लम से बचने का एक ही तरीका है, और वो है खुलकर जोर से छींकना। तो दोस्तों, अगर आप भी छींक को ज़बरदस्ती रोकते हो तो ऐसा करना बंद कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि सभी अपनी इस आदत को छोड़ सकें और अपनी जान को बचाए रख सकें। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।